कई बार जब हम गाड़ी ड्राइव करते हैं तो कभी कभी बीच इसमें बेल्ट की नॉइस आती है, फिर वो रुक जाती है, फिर थोड़ी देर बाद में आती है, फिर रुक जाती है। ऐसे रुक रुक के अगर बेल्ट की नॉइस आ रही है तो मोस्ट ऑफ द कारण है उसका कि वो आपके एसी की बेल्ट है। क्योंकि एसी का जो कंप्रेसर है वो कभी भी कंटिन्यूस नहीं चलता है, वो रुक रुक के चलेगा, कुछ सेकंड चलेगा, 20 सेकंड 30 सेकंड चलेगा, बाद में वो बंद हो जाएगा, फिर वापस वो ऑन होगा, फिर वो ऑफ हो जाएगा। जब भी वो ऑन होता है तो आपके एसी की जो बेल्ट है वो स्लिप हो रही है, लूज़ होने के कारण, या बेल्ट बेल्ट आपका जो बेल्ट है वो सूख गया है इस कारण से। तो अगर रुक रुक के आवाज़ आ रही है तो यही रीज़न है कि आपके वो एसी की बेल्ट है, उसे चेंज करवाओ या फिर टाइट करवाओ। अगर बेल्ट लूज़ होगा, पुली स्लिप मारेगी, तो हो सकता है कि आपके कूलिंग में भी फ़र्क आए, क्योंकि जो आरपीएम मिलने चाहिए कंप्रेसर से वो आरपीएम मिल नहीं रही, क्योंकि बेल्ट स्लिप हो रही है। अगर आपकी गाड़ी में भी ये नॉइस आ रही है तो एक बार ज़रूर चेक कर लें कि वो एसी की बेल्ट है या फिर कोई और।